उसका बायां पांव गायब है। कहीं बायां पांव देखा है क्या? कौन आ रहा है? यहाँ फिर से आने के लिए शुक्रिया डॉक्टर। मुझे तो आना ही था शेरिफ। ये पहेली बहुत उलझी हुई है। खूनी ने शिकार के बाएं पांव की 2 उंगलियां काट ली हैं। फाइनल ऑटोप्सी रिपोर्ट अभी आई नहीं है। आप जाइए, मैं लॉक करके आता हूँ। इस लाश का यहाँ आना मुझे बिल्कुल याद नहीं है। एकदम ठंडी है, काफी देर से मरी हुई हो। मेरे ख्याल से मैं तुम्हें कल काटूं तो तुम्हें बुरा नहीं लगेगा। 5 मिनट और, बहुत आराम मिल रहा है यहाँ।